दोस्तों गाड़ी में तो हमेशा बना है, तो आज सोच रहे हैं कि गाड़ी के बाहर बनाते हैं। तो देखिए बहुत सेट बना हुआ है यहाँ पर, हम ही लोग के लिए बना हुआ, 4 लाइन वाला बना के देता है, तो वहीं पे खाना बनाते हैं हम लोग। तो चलते हैं खाना बनाते हैं। अभी हमारा सारा सामान उतर गया है। दोस्तों हमारा प्याज हो चुका है 50%। अब जा रहे हैं मटन को डालने के लिए। तो मटन और ये एक साथ अब भूनेंगे, क्योंकि दोनों ही एक साथ होगा, समय भी बचेगा। दोस्तों हमारा खाना बन चुका है, अब चले निकालने के लिए। ये देखिए निकाल रहे हैं।